एक घना जंगल था जहाँ हर तरह के जानवर रहते थे, माइनस शेर, हाथी, हिरन और बंदर। इन्हीं में एक बंदर था जिसका नाम था बबलू। बबलू बाकी बंदरों से अलग था। वो न तो ताकतवर था, न ही चालाक। उसके पास कोई चीज नहीं थी, माइनस ना अच्छा खाना, ना घर और